Hello friends, welcome to my YouTube channel Ayurvedic Remedies from Kitchen. Friends, आजकल सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और इस मौसम में खांसी जुकाम की समस्या बहुत ही ज्यादा आम रहती है। आज मैं सर्दी जुकाम को दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपायों को बताने जा रही हूँ। पहले उपाय के लिए हमें चाहिए 2 लहसुन की कली और 1 चम्मच शहद। लहसुन की कली को छीलकर उसे शहद के साथ खाएं। लहसुन में एंटीमाइक्रोबियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो सर्दी जुकाम वाले वायरस को खत्म कर देते हैं और खांसी जुकाम में आराम देते हैं। इसका यूज आपको हफ्ते में 2 बार जरूर करना चाहिए। दूसरे उपाय के लिए हमें चाहिए 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर और 1 चम्मच शहद। 1 गिलास दूध में 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन करें। दालचीनी में एंटीवायरल गुण होते हैं जो इन्फेक्शन को दूर करके सर्दी जुकाम में राहत देता है। अगला उपाय है हल्दी वाला दूध। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले इसका सेवन करें। जब तक जुकाम नहीं चला जाता तब तक इस दूध का सेवन रोज रात को करें। हल्दी में करक्यूमिन होता है जिसमें एंटीबायोटिक और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। हल्दी वाले दूध के और भी बहुत फायदे होते हैं जिन्हें जानने के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दिया है। अगला उपाय है सर्दी जुकाम का काढ़ा। इसके लिए हमें चाहिए 2 कप पानी, 5-6 तुलसी के पत्ते, 4 लौंग, 2 काली मिर्च, 1 अदरक का टुकड़ा और 1 चम्मच शहद। इसे बनाने के लिए 2 कप पानी लेकर इसमें तुलसी के पत्ते, लौंग, काली मिर्च को कूटकर और अदरक को कद्दूकस करके अच्छे से उबाल लीजिए। इसको तब तक उबालें जब तक यह पानी आधा ना रह जाए। जब यह गुनगुना रह जाए तब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन करें। इस काढ़े का सेवन आप दिन में 2 बार कर सकते हैं। यह आपको बहुत ही जल्दी खांसी जुकाम की समस्या से आराम दिलाएगा। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरे यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए और उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जिन्हें इसकी जरूरत है। साथ ही मेरा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए। धन्यवाद।